बिल्लियों की कुछ खास बातें जो आप सब जानकर हैरान हो जाएंगे। नंबर 1, बिल्लियां खुद को साफ सुथरा रखने के लिए जानी जाती है। वो खुद को साफ रखती है और घर में मिट्टी या बीमारी के फैलाव का खतरा कम करती है। नंबर 2, कई लोगों को यह महसूस होता है कि बिल्लियों की मौजूदगी एक सुकून और बीमारियों का इलाज भी कर सकती है। उनके गड़गड़ाहट जैसी आवाज दिल में एक सुकून पैदा करती है, तनाव और परेशानी को कम करने में मदद करती है। नंबर 3, पालतू जानवर जैसे कि बिल्ली की देखभाल करना लोगों को, खासकर बच्चों को, जिम्मेदारी, हमदर्दी और रहमदिली सिखाती है। नंबर